अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, उम्मीद है कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैर खैरियत से हूँ। हमारे पास आई है आज गाड़ी BMW, ये मिसिंग कर रही है ना, इसमें मिसिंग का प्रॉब्लम है, मिसफायर है। और हाँ भी इसमें जो हमने स्कैनर लगाया लेकिन ये जो नहीं बता रहा है मिसफायर, तो हम इसको इजीली चेक कर सकते हैं। आपने इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में जाना है, ठीक है। उसके बाद वहाँ से आपने रीड डेटा स्ट्रीम में जाना है। रीड डेटा स्ट्रीम में जाकर आप सेलेक्ट करेंगे अपना, नीचे जाएंगे तो सिलेंडर 1, सिलेंडर 2, सिलेंडर 3, ये जो है मिसफायर सिलेंडर 1 जो है आपको मिल जाएगा। ये सारे सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ देखें, चेक कर सकते हैं कि इसका जो है सिलेंडर 2 प्रॉब्लम कर रहा है। तो जब भी आपकी गाड़ी प्रॉब्लम करे तो आप इस तरह इसको इजीली चेक कर सकते हैं, ठीक है। लाइव डेटा में जाके अक्सर गाड़ियाँ हैं वो कोड नहीं देती। अब ये मिसिंग कर रही है लेकिन ये कोड नहीं दे रही है इसमें, ठीक है, कुछ फॉल्ट नहीं बता रही है। तो अभी हम बाहर से आपको बता दें इसका 2 नंबर सिलेंडर कौन सा